गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे गाइज। तो आज मैं कोई ब्लॉग लेके नहीं आई हूँ। आज मैं कुछ डिफरेंट करने वाली हूँ। आई होप जो कर रही हूँ आपको पसंद आएगा। तो गाइज आज मैं सोच रही हूँ सिंगिंग चैलेंज कर लूँ, क्योंकि अभी तक मैं कोई चैलेंजिंग वीडियो नहीं लेती हूँ। और सबसे पहली बात यह है कि ये किसी की रिक्वेस्ट नहीं आई है मेरे पास, बिकॉज मैंने खुद ही सोचा कि मैं ये चैलेंज मतलब कर पाती हूँ नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि मुझे प्रॉब्लम है। मुझे जल्दी ना छींक नहीं आती है। अगर मुझे जुकाम भी लग जाता है ना तो मुझे मेरी नाक बंद हो जाएगी, पर मुझे छींक नहीं आती है। तो मैं देखना चाहती हूँ कि ये जो सिंगिंग चैलेंज ले रखा है इसमें मुझे छींक आती है नहीं आती है। ये प्रूफ करने के लिए मैंने बस ये वीडियो एक्सेप्ट किया है अपने आप से ही। ये कोई रिक्वेस्टेड वीडियो नहीं है। आप लोग देखिए और एंजॉय कीजिए कि मुझे छींक आती है नहीं आती है। और ये मुझे जहाँ तक लगा कि हार्मफुल नहीं है, क्योंकि इसमें मुझे ऐसा लगता है कि इसमें कोई ऐसा नहीं है कि जिससे हमें हार्म हो। बिकॉज मैं तभी इसको कर रही हूँ, अदरवाइज मैं इस चैलेंज को नहीं करती। तो चलिए ज़्यादा बात करते नहीं है, इंजॉय करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले रखी है 2 चिली और मैं देखने जा रही हूँ। मुझे वैसे स्पाइसी सी स्मेल आ रही है। आगे देखते हैं मुझे छींक आती है नहीं आती है। और यहाँ पे मैंने एक हैंकी ले रखा है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। छींक तो नहीं आ रही है, बट अजीब सा मुझे हो रहा है। छींक नहीं आ रही है, मुझे प्रॉब्लम है। मुझे छींक ही नहीं आती है। बहुत ही रियर मुझे छींक आती है। मुझे आज छींक लानी है, वो भी चीली ले रखा है, बट तभी भी नहीं आ रही है। तो सोचने वाली बात है। और आगे आप लोग भी देखिए आती है नहीं आती है। मैं कोशिश करती हूँ एक बार और। गाइस मैंने बहुत बार कोशिश करी, बट मुझे छींक नहीं आ रही है। फिर भी मैं एक बार और ट्राई कर लेती हूँ। उसके बाद अगर नहीं आई तो मैं फिर नहीं करूँगी। ठीक है, एक बार और करती हूँ। नहीं आने वाली मुझे छींक। तो ये चैलेंज मैं नहीं कर पाई कंप्लीट, क्योंकि मुझे छींक ही नहीं आ रही है। आंसू आ जाए पर छींक नहीं आ रही है। मुझे मतलब मुझे आती नहीं है छींक, बहुत कम ही आती है। जब मुझे जुकाम लगता है, मुझे छींक के बदले मेरे नाक बंद हो जाएंगे, मेरे नाक से आंसू निकलेंगे, नाक से पानी निकलेगा, बट मुझे छींक नहीं आती है। बिग प्रॉब्लम है मेरे साथ।
तो अच्छी बात है, नहीं आती है सही है, ये तो दिन भर छींकते ही रहो। तो गाइज मैंने आपके सामने ये चैलेंजिंग करना चाहा बट मुझे छींक नहीं आई है। आई होप आपको अच्छा लगा होगा कि मैंने कोशिश करी। अगर इस तरीके से आप मेरे मतलब मुझे कोई चैलेंजिंग वीडियो देना चाहते हैं तो कमेंट करके बता सकते हैं। और आज की वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट और रिप्लाई कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।